दुनिया के 3 सबसे अजीबोगरीब हवाई जहाज। ये इतने अजीब है जिनका डिजाइन नॉर्मल प्लेन से इतना अलग है कि ये नकली प्लेन जैसे दिखाई देते हैं। ये प्लेन कौन से हैं चलिए जानते हैं। पहले नंबर पर आता है स्ट्रेटोलॉन्च। ये अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन है। इसके पंखों का फैलाव ही 117 मीटर तक है और ये दुनिया का पहला ऐसा विमान है जिसमें 6 इंजन लगाए गए हैं। इसमें दूसरे नंबर पर आता है अमेरिका का B-2 स्टील्थ बॉम्बर। ये प्लेन नॉर्मल फाइटर जेट से काफी पतला है जिसकी चौड़ाई 52 मीटर है। इसका डिजाइन जितना यूनिक है उतना ही पैसा इसे बनाने में खर्च हुआ है। इसे बनाने में $2 अरब का खर्च हुआ था। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आता है नासा सुपर गप्पी। ये प्लेन बाहर से गुब्बारे की तरह फूला हुआ दिखाई देता है जिसे ज्यादा माल ले जाने के लिए इस तरह बनाया गया।